लवकुश कुमार है और मैं एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट हूँ। आज मैं लेकर आया हूँ कलर थेरेपी। आजकल मौसम जो बदल रहा है, इस समय बच्चों को बहुत सर्दी जुकाम खांसी बहुत ज़्यादा हो रहा है। छोटे बच्चे हों या बड़े हों, सभी के लिए आज मैं आपको कलर द्वारा ट्रीटमेंट आपको बताऊँगा। कलर थेरेपी से आप बच्चों का ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं नज़ला जुकाम खांसी में। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक ब्लैक कलर लेना है जो कहीं भी आसानी से मिल सकता है आपको। ब्लैक कलर यानी कि मार्कर होता है। लेफ़्ट थंब लेना है, अंगूठा, यहाँ पे आपको एक बिंदु बनाना है, एक पॉइंट कर देना है ब्लैक। फिर क्या करना है, फिर ऑरेंज कलर लेना है हमको, ऑरेंज मार्कर। फिर क्या करना है, इस जॉइंट से, थंब के जॉइंट से नीचे ये आपको ऑरेंज कर देना है, ऑरेंज कर देना है। फिर ब्लैक कलर लेना है, यहाँ पे 5 पॉइंट बनाने हैं आपको, 1 2 3, इधर से फिर 1 2 ऐसे। फिर पीछे 1 2 3 4, ठीक है, 5 पॉइंट ऐसे कर देने हैं, 5 आगे 5 पीछे, ठीक है। ये इन्फेक्शन को कम करेगा, कोई सा भी इन्फेक्शन हो आपका, और ये सर्दी जुकाम को कम करेगा। और फिर राइट हैंड में स्मॉल फिंगर और रिंग फिंगर के जो नीचे जो जॉइंट आएगा आपका, यहाँ देखेंगे, ऐसे सर्किल कर देना है, आगे पीछे पूरा सर्किल कर देना है। इससे क्या होगा, इस समय जो सर्दी जुकाम हो रहा है बच्चों में या बड़ों में किसी को भी, वो धीरे धीरे कम हो जाएगा। तो खांसी ज़्यादा रहती है तो क्या करना है, रेड कलर लेना है। रेड कलर हमको यहाँ पे लगाना है, ये मिडिल फिंगर आ गई, ठीक है, यहाँ पे एक पॉइंट कर देना है रेड कलर, ठीक है। फिर राइट हैंड लेना है, राइट हैंड में यहाँ पे आपको सेंटर में इस जॉइंट पे रेड कर देना है। इससे क्या होगा, आपकी खांसी कम हो जाएगी। और एक्स्ट्रा पॉइंट करने के लिए आपको क्या करना होगा, कलर थेरेपी के अंदर 2 पॉइंट और ऐड करने होंगे। यहाँ पे ये जॉइंट है, हमारा थंब है, ये निचला वाला जॉइंट है, इस पे यहाँ पे रेड कलर पॉइंट कर देना है। फिर इससे नीचे जाके थोड़ा साइड में, यहाँ पे चाहे बच्चे हों या बड़े हों, किसी को भी सर्दी जुकाम इस समय बहुत ज़्यादा चल रहा है, मौसम चेंज हो रहा है। इससे क्या होगा कि आपका सर्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाएगा। इसमें अगर आप करेंगे तो पहले दिन से ही आपको काफ़ी रिजल्ट मिल जाएगा। ये है कि 2-3 दिन में आपका सर्दी जुकाम चाहे कैसा भी हो, नज़ला है कैसा भी है, वो धीरे धीरे कम हो जाएगा। धन्यवाद।